मारे लीला से राम ने विरार्खर दूशन का बंद एक बान से मारा वाली अब तो समझो दशकंद सियापती राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम सागर पर जो बांध बनाए सेना संग प्रभु सुबहल आए करुणा मही सुर्य वन्शिक के तू भेजे दूत आपके हित हे तू बलहरा तुमारा सभा में आके जों सिंग कोई गज जुंद में जाके दास्त इसके अंगद हनुमान रणबा कुरे वीर बलवान नात मनुष क्यों उनको कहते बोज व्यर्थ मदमान कसहते कि ये नात तुम राम विरोध होता काल वश ना तुमे बोध काल डंड से न किसी को मारे हरे विचार बल बुद्धी सारे स्वामी काल है जिसका आता आपकी तरह भ्रम में फस जाता लंका जली दो पुत्र मरे करो अंत भूल का नात प्राप्त करो निर्मल यश भज क्रिपा सिंधु रगुनात सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम शूल से नारी वचन ये सुनके प्राता काल गया सभा में उठके बैठा सिंगासन पर वो जाकर अतिय अभिमान से भै को भुला कर वहां राम अंगद को बुलाए अंगद चर्नों में शीशी जुकाए पास बिठाए दे करमान फिर हस कर बोले प्रभु राम बाली पुत्र एक कौतुक मुझको कहना सत्य तुम पूचू तुमको रावन तिलक है राग्छस कुल का फैला प्रभाव जगत में उसका फैंके मुकुट तुमने यहां चार पाया उनको है किस प्रकार सुनो सर्वग्य जगत के सार मुकुट नहीं वो निर्प गुण है चार सामदान दंड और भे बसे राजा हर्द कहते वे नीति धर्म के चरण ये प्यारे ऐसा जान आए पास तुमारे धर्म हीन प्रभु पद विमुख काल विवश लंकेश उसको तज के गुण आए आपके पास अवधेश सियापति राम जे जे राम मेरे प्रभु राम जे जे राम मेरे प्रभु राम जे जे राम मेरे प्रभु राम जे जे राम शत्रू के समाचार जो पाए राम ने मंत्री सभी बुलाए लंका के चार विकट हैं द्वार आक्रमन का अब करो विचार तब कपीश और रीच विभीशन सुम्रे हिर्दै में सूर्य कुल भूशन बनाई योज न करके विचार सैना के दल बनाए चार यथा योग्य सैना पति कीने यूथ पति सब बुला तबलीने प्रभु प्रताप समझाया कहकर सिंग नाद कर दोड़ कपी सुनकर हर्ष राम पद शीश नवाते गिरिश खर उठा दोड़े जाते पुकारे गर्ज के भालू कपीश जय रघुवीर जय कौश लधीश जान के परम किला है लंका प्रभु प्रताप से चले निशंका चारो दिशाओं में लंका घेरी मूसे बजाते डंका भेरी जय जय राम जय लक्षमन जय कपीश सुग्रीव। गरजते सिंग के जैसे कपी भालू महाबल सीव सियापती राम जय जय राम कोह राम हुआ लंका में भारी सुनके बोला रावन आहंकारी देखो वानरों की ये ढिठाई हसते हुए निज से ना बुलाई काल के वश चले आए वानर मेरे भूखे थे सभी निशाचर ऐसा कहके अतास वो कीना घर बैठे भोजन विधी दीना वीरो सभी दिशा में जाओ पकड़ पकड़ कपी भालू खाओ उमारावन को गर्व था ऐसा तिटहरी पक्षी को हो जैसा चले निशाचर आग्या पाके हाथ में बर्ची भाला उठा के तौमर फर से धनुश वेवान पत्थर शूल और ढालिक पान जैसे लाल पत्थर को देख कर आते मास भक्षी हैं उड़कर चौच भंग का डर न सताए ऐसे ही राख्छस दोड़त जाएं अश्त्र शष्त्र लेकर अनेक चले निशाचर वीर पर कोटे पर चड़ गए कोटी कोटी रणधीर सियापती राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम कोटे उपर सुहाते ऐसे मेरू शिखर पे बादल जैसे डंके ढोल आदी वो बजाते सुन लड़ने की मन में लाते बजती भेरी न फीरी अपार सुन कायर हिर्दै पड़े दरार देखे जाके भाल का पिवीर महान योधा विशाल शरीर उचे नीचे पत दौर जाते परवत पोड के राह बनाते कोटी योधा गर्ज मचाते होठ काट कर डांट लगाते रावन राम की देते दुहाई जैजे ध्वन संग छिडी लडाई निचर परवत समूह धाते पकड कपी उसी ओर चलाते प्रचंद वानर भालूले गिरी खंड गढ़ पर हें चड़े पद पकड असुरों के धरिती पे पटक कर भागते अती चपल भालू कापी किले पे कूदे के फिर चड़ गए यहाँ वहाँ महलों में घुस गुन राम जी के गार हे एक एक राच्छस पकड कपी हैं भागे जाते उपर आप नीचे असुर गिरते धरा पे आके सियापती राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम राम प्रताप से महवलिवानर रण में मसलें देखो निशाचर चणे किले परवानर वीर बोलिके जैसी अजै रगुवीर जुंड असरों के भागे ऐसे हवा चले तो बादल जैसे हाँ हाँ कारलंका मचिभारी रोते वालक रोती नारी रावन को देते सब गाली राजा ने मृत्यू आप बुलाली सुना ये जब विचलित हुई सेना लोताया कह क्रोधी बेना रण से जो पीठी दिखा कर जाएं मेरे हाथों से ना बच पाएं खाया मेरा भोगे भोग सारे रण में हुए अब प्राण क्यूं प्यारे उग्रिवचन सुनके सब डर कर लोते रण में लज्जित होकर वीरगती पाने में है शोभा सोचिये छोडा प्राणों का लोभा